आपको भी टीएच वाले वर्ड्स पढ़ते समय मुश्किलें होती है? आपको भी सोचना पड़ता है इसका साउंड कैसा होगा? कन्फ्यूजन कन्फ्यूजन एंड लॉट्स ऑफ कन्फ्यूजन। तो ये वीडियो आपके लिए। In English language, TH has two main sounds. One is voiced and other is unvoiced. We also call voice sound in Hindi the sound. The दवाई वाला. And unvoiced sound th thermos वाला. So TH has two main sounds. The stands for दवाई and th stands for thermos. Understand? हम हमेशा कंफ्यूज रहते पढ़ते समय कि कब हमें द पढ़ना है और कब हमें थ पढ़ना है, कब टीएच का साउंड हमें द प्रोनाउंस करना है, द दवाई वाला, एंड कब टीएच का साउंड हमें थर्मस वाला करना है, लाइक THAT दैट में हम द ऐड पढ़ें या थ ऐड पढ़ें? ऑब्वियसली दैट, बिकॉज इट्स वेरी कॉमन वर्ड। बट ऐसे वर्ड्स होते हैं टीएच मिडल में, बिगनिंग में, एंडिंग में, जिसका प्रोनाउंसिएशन हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं या फिर वो वर्ड हम फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, तब हम बहुत कंफ्यूज होते हैं कि हम थ पढ़ें या द पढ़ें। तब हमें समझ में नहीं आता कि हम उसका प्रोनाउंसिएशन किस तरीके से करें। लेट्स सी। इससे पहले कि हम जान लें कि किस वर्ड में हमें द लगाना है, किस वर्ड्स में हमें थ लगाना है, हमें दोनों की प्रोनाउंसिएशन कैसी होती है, उन्हें वॉइस्ड और अनवॉइस्ड क्यों कहा जाता है, वो जानना ज़रूरी है। लेट्स स्टार्ट। टीएच का साउंड द कब पढ़ा जाता है? द को वॉइस साउंड भी कहा जाता है। टीएच के साउंड में जब हम द प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो उसे वॉइस साउंड कहा जाता है। इसमें एक्चुअली गले और टंग दोनों से वाइब्रेशंस होती हैं, दोनों से आवाज़ निकलती है और दोनों से ही वाइब्रेशंस आप फील करते हैं। वहीं जब टीएच को हम थ थर्मस वाला पढ़ते हैं, उसमें सिर्फ हवा निकलती है, कोई वाइब्रेशंस नहीं होता, और उसे हम अनवॉइस साउंड कहते हैं। लेट्स सी विद एन एग्जाम्पल्स। दिस, द, इज। आप फील करिए, इसमें गले से एकदम वाइब्रेशंस हो रही हैं, गले और टंग दोनों से वाइब्रेशंस हो रही हैं। द, एट, मदर, फादर, इसमें सब में वाइब्रेशंस आप फील कर सकते हैं, गले से और टंग से आवाज़ निकल रही है। वहीं जब हम टीएच को थ पढ़ते हैं, थिंक, थैंक, थर्स्ट, थिएटर, इन सभी में आपने कहीं भी वाइब्रेशंस फील किया? सिर्फ ऐसा लग रहा है जैसे हम एयर पास कर रहे हैं, मुंह से खाली हवा निकल रही है। इसे याद रखने के लिए और कभी भी प्रोनाउंसिएशन में आपकी कोई मिस्टेक्स ना हो, कितनी भी बड़े वर्ड्स हो जाएं, कितनी भी बड़ी स्पेलिंग्स पढ़नी हो, आपकी प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग मत होए, आप इस ट्रिक का यूज़ करिए। जब भी आपको सॉफ्ट और वाइब्रेशन सुनाई दे तो आप द यूज़ करिए, और जब एरी मतलब हवा पास हो रही हो और शार्प वॉइस आए तो थ यूज़ करिए। सॉफ्ट प्लस वाइब्रेशन इक्वल्स टू द, एयरी प्लस शार्प इक्वल्स टू थ। लेट्स प्रैक्टिस विथ सम मोर वर्ड्स। TH is pronounced as the voice sound. This, that, these, those, father, mother, brother,
feather, further. TH is pronounced as th. Think, thrill, thick, three, thumb, bath, north, south, cloth. That's it. आई थिंक अब TH का कन्फ्यूजन आपको दूर हो गया होगा. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. प्लीज़ सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोज़.